مطلب کیا ہے؟ لیلت القدر خیر من الف شهر، کہ لیلت القدر جو ہے وہ 1000 مہینے سے زیادہ بہتر ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا، اس میں فرشتے بھی اترتے ہیں اور فرشتوں کا سردار امیر بھی زمین پر اترتا ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح بإذن ربهم من كل أمر سلام، کس کے اذن سے اترتے ہیں؟ اللہ کی طرف سے سلام، سلامتی ہے رات میں، سلامتی ہی سلامتی ہے۔ بإذن ربهم من كل أمر سلام، یہ حتی مطلب جہاں تک کہ فجر، ایک بندہ تھا جس کا نام شمون تھا، بنی اسرائیل کا جو شخص تھا، حضور نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس کا واقعہ اپنے اصحاب کے سامنے، ہدایت کے ستاروں کے سامنے بیان کیا کہ وہ دن کو روزہ رکھتا تھا، رات کو عبادت کرتا تھا، اور اپنے دین کے دشمنوں سے جہاد بھی کرتا تھا۔ دل میں یہ خیال پیدا ہوا، صحابہ کے چہرے غم زدہ ہو گئے، چہرے پہ ملال آ گیا، خیال یہ پیدا ہوا کہ اس طرح دیگر امتوں، دیگر نبیوں کی امتی ہم سے بڑھ جائے گی، اور حضور نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے بھی اس بات کو محسوس کیا۔ آپ کے چہرہ ایک وقت پر بھی حزن و ملالت کے بادل چھا گئے کہ میری امت سے دیگر امتوں کے لوگ مر جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا، پہلے محبوب تجھے گھبرانے کی کیا ضرورت ہے، ہم نے تجھے ایک رات ایسی عطا فرما دی ہے جس رات میں تیرا امتی عبادت کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ 1000 مہینے کی عبادت سے زیادہ اسے ثواب عطا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ حضور نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی طرف حضرت جبریل امین یہ سورت لے کر آتے، انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربهم من كل امر سلام، اب یہ پیدا سوال ہوتا ہے، یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ رات کون سی رات ہے؟ حضور نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے امتیوں کی سہولت کی خاطر اس کی تلاش شروع کی۔ حضور نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم رمضان المبارک کا پہلا اشرہ انتخاب بیٹھ گئے، ان کو آپ روزہ رکھ لیتے ہیں، ساری رات آپ عبادت فرمایا کرتے ہیں، یعنی 10-10 دنوں کا آپ نے زیادہ زیادہ انتخاب فرمایا۔ پہلے 10 دن کے بعد حضور نے فرمایا کہ مجھے لیلت القدر نہیں ملی، یعنی انتخاب راتوں میں لیلت القدر نہیں ملی۔ پھر حضور نے 10 دن کا انتخاب فرمایا، پھر سردار 10 دن کے انتخاب سے دوبارہ اٹھے اور میرے اور آپ کے آقا نے ارشاد فرمایا مجھے ان 10 دنوں میں بھی لیلت القدر نہیں ملی۔ پھر حضور نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے مزید 10 دن کا انتخاب فرمایا، جو کہ رمضان المبارک کے آخری اشرے کا انتخاب تھا، اور پھر آپ اپنے حجرا سے باہر تشریف لائے، آپ کے چہرے پر مسرت تھی، اور میرے آقا نے یہ ارشاد فرمایا، اے ہدایت کے ستاروں تمہیں مبارک ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے لیلت القدر نصیب فرما دی، اور پھر آپ بتلانا چاہتے ہیں ایک روایت پہ آتا ہے کہ کون سی رات ہے۔ دو بندے پر لڑ رہے تھے،
उनकी लड़ाई की ताहूसत की वजह से वो कंफर्मिटी जो थी जिस बात का तयन था कि यह रात लैला की मदद की है वो कुछ मुबहम हो गई। और फिर हजरत नबी करीम रहमतुल्लाह अलैहि सलात व तस्लीम ने फरमाया इनकी लड़ाई की वजह से और लड़ाई की ताहूसत की वजह से वो जो मेरे जेर से रात थी वो मुबह हो गई। अब इसको तलाश करो सात रातों में, यानी 21, 23, 25, 27 और 29 की रात। इसमें दो तीन मसले निकलते हैं। पहला तो ये मसला निकलता है कि लड़ाई की औसत होती है जिस घर में, जिस अदारे में, जिस मुल्क में आपस में लड़ाई शुरू हो जाए वहां पर नहुसत छा जाता है, शैतान का वहां पर डेरा होता है और शैतान रहमान से बंदे को दूर करता है। इस लड़ाई की नहुसत की वजह से इसका तायन जो हो चुका था उस पर खदशात के बादल बढ़लाए। और दूसरी ये बात भी हो सकती है कि हजरत नबी करीम रहमतुल्लाह अलैहि सलात व तस्लीम और फिर अल्लाह की मंशा ये हो, यानी अल्लाह की मंशा हो फिर सरकार की भी मंशा हो कि मेरी उम्मत इतनी भी सोल ना हो जाए कि सिर्फ एक रात इबादत कर ले और फिर ये लिखते हैं कि मुझे सारा साल इबादत की जरूरत नहीं है। नहीं, कम अज कम ये सात रातें रमजान मुबारक की इनमें तो और फिर आखिरी अशरे में तो ज्यादा से ज्यादा मेरी उम्मत की इबादत कर सकते। ये भी इस बात से नतीजा खास होता है। और फिर हजरत नबी करीम रहमतुल्लाह अलैहि सलात व तस्लीम हर साल रमजान मुबारक आखिरी अशरा इतकाफ बैठा करते थे लैलतुल कदर के लिए। और इस अशरा में इतकाफ बैठना जो सुन्नत अदा कफाया है, याद रखिए जनाजा फर्ज अदा कफाया है, ये इतकाफ बैठना सुन्नत अदा कफाया है। पूरे मोहल्ले की तरफ से कोई एक भी बैठ जाएगा तो सब अदा हो जाएगा, अगर कोई भी ना बैठेगा तो पूरा मोहल्ला नादार होगा। ये इंतार रातें अल्लाह तबारक व तआला हमें नसीब फरमा रहा है। इंतार रातों में लैलतुल कदर को तलाश करो। 21 की 23 की गुजर चुकी, आज रात जो आने वाली है 25 की रात होगी और इंशाल्लाह 27 की रात को यहां जामिया शाह मलाइक में हतमे कुरान पाक जो तरावियों में सुनाया गया जिसकी तकमील होगी और उस सिलसिला में जश्न नज़ूल कुरान कॉन्फ्रेंस भी होगी तरावियों के बाद, उसमें भी शिरकत फरमाए। और लैलतुल कदर की रात जो कि गालिब गुमान ये है कि 27 की रात है, इसमें ज्यादा से ज्यादा इबादत करें। 25 को भी करें, वैसे तो हर रात को करना चाहिए, तरावी छुटनी चाहिए। इसका ये मतलब नहीं है कि बाकी रातों में ना करें, बल्कि इसका ये मतलब है कि इस रातों में ज्यादा से ज्यादा इबादत करें और सारी रात को सके इबादत किया करें। 25, 27, 29 ये रातें बाकी है और इंशाल्लाह 27 को कदम शरीफ भी होगा, उसमें भी तशरीफ लाए। पहले तरावियां होगी, फिर खत्म पाक की महफिल होगी, फिर 1 बजे नमाज तस्बीह अदा की जाएगी और इंशाल्लाह सेरी यहाँ पर जामे शाह मलाइक का इख्तिताम होगा, सेरी करके यहाँ से जाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको लैलतुल कदर नसीब करे। शेख अब्दुल अजीज को हदसे दे भी फरमाते हैं
कि चूंकि नैरा मुकदर ये लफ्ज जो है इस सूरत में तीन मरतबा आया और उसके हरफ अगर गिने तो ये नौ बनते हैं। जाकर घर पे गिन लेना क्योंकि वक्त बहुत कम है। नैरतुल कद ये नौ हरफ है, तीन मरतबा ये लफ्ज आया इस सूरत में, नौ को तीन से जरब दे तो ये 27 बनता है। उस्मान बिन नास के एक गुलाम है, वो कहते हैं मुझे ऐसा इतराज़ हो गया फिर करते हुए, रमजान की एक रात आती है दरिया का खारा पानी भी मीठा हो जाता है। आपने फरमाया इसके बाद मुझे बताना, उसने वो बात बता दी कि आज की रात तो रात थी जिसमें पानी मीठा हो गया दरिया का। वो आपने गौर फरमाया तो वो रात जो थी वो रमजान मुबारक की 27 की रात। और एक हिम्मत यह भी हो सकती है इसको अच्छी रखने की कि बहुत बड़ी शख्सियत ने आना हो तो उसके प्रोग्राम को भी मक्की रखा जाता है। पाकिस्तान का सदर हो, वजीर आजम हो या दुनिया को कोई सरबराह हो, सारा प्रोग्राम नहीं बताया जाता, कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है। जो आखिर रिपोर्टें होती हैं वो भी कॉन्फिडेंशियल रखी जाती है। मियां साहब का शेर है, खासा की गल नहीं मुनासिब आम आगे करती, अगला मिसला मैं नहीं पढ़ता, इतना ही मिसला था। तो कॉन्फिडेंशियल कुछ बातें होती हैं खास लोगों को बताने वाली, तो इस रात को मक्की रखने की ये भी वजह है। लेकिन कुछ निशानियां भी बताई गई वो हफ्ते सीधे कि रात बदला साफ होगा, सूरज बगैर छुआ के निकलेगा, मौसम मुतदिल होगा, ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा सर्दी, उस रात में मुतदिल मौसम होगा। उस रात में कफियतें खास होगी और महसूस करने वालों को पता चल जाएगा कि आज की रात जो है बगैर मुकर। हमारे एक दोस्त थे जहाँ पर इंतजार बैठते थे, हर साल बैठते थे। मैंने पूछा जनाब तो इंसाब को भी लैला को कदर भी मिली? उन्होंने कहा मिली। मैंने कहा फिर क्या हुआ? फिर ये पहले रात किसी को बता दिए। फिर क्या हुआ? वो जो कफियत थी वो खत्म हो गई। मैंने कहा चलो वो तो बता दिया ना, खत्म हो गया, बताओ क्या हुआ? मुझे कहा मेरे दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि मुझे सारी रात इबादत करनी चाहिए, जो मैं जाता हूँ तहारत खाने में या वजू के लिए, ये वक्त भी मेरा सरफ नहीं होना चाहिए। मैं वजू कर रहा हूँ तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मेरे अंदर मीठी गदा जानी शुरू हो, यानी एक ग्लूकोज होता है ना मीठा, उसमें जिस्म को ताकत मिल जाती है, उसके देह में ये बात आई कि मैं खाना पीना ही क्यों छोड़ूं, ताकि ना मुझे ना मैं खाऊं पीऊं ना मुझे हाजत हो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मेरा ये इंतजाम कर दिया कि जब मैं वजू करता था मुझे नमकीन गज़ा मिलती थी और जब मैं नवाफल अदा करता था तो मेरे अंदर मीठी गज़ा थी। और मैं ये वो मैंने किसी को बताया तो वो कफियत खत्म हो गई, मैंने खाना पीना छोड़ दिया। उसने कहा बिल्कुल मैंने खाना पीना छोड़ दिया, ना मैं पानी पीता था ना मैं खाना खाता था, बस जरूरी तौर पर एक घूंट पानी पी लेता था या एक घूंट पानी था ताकि रोजा रखना होता था, या उसको खोलना है तो एक घूंट पानी पी लिया, एक घूंट खा लिया। फिर किसी को मैंने बता दिया वो कफियत खत्म हो गई पहले कुछ अर्से के बाद। फिर मैंने एक बंदे से पूछा कि अब क्या करूँ, ये कफियत भी खत्म हो गई। उसने कहा सरकार की दात में दुरूदे पाक। जब मैंने दुरूदे पाक पढ़ा उन्होंने बताया खुदा की कसम फिर मेरे को कफियत मिला। फिर उसके बाद मैं बहुत अच्छा इस कफियत में रहा, फिर मैं लाफल हो गया, मेरी गफलत की वजह से वो कफियत जाती रही, फिर उसके बाद मुझे वो कफियत नहीं मिल सकी। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को बता देता है, कफियत भी तारी हो जाती है।
अगर ना भी पता चले उसका सवाब तो मिल जाता है, और 1,000 महीने की इबादत से ज्यादा का सवाब एक रात में। अल्लाह अकबर, काफिल इंसान होगा जो ऐसी रातों को भी गफलत में गुजार देगा। अल्लाह तबारक तआला हमें रमजान मुबारक में रोजे रखने की तौफीक अता फरमाए, कुरान तरावियों में सुनने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह तबारक तआला हमें लैलतुल कद्र नसीब। आमीन। सामिन मुहतरम, जैसा कि मैंने अर्ज किया, इंशाअल्लाह 27 को खत्म कुरान पाक भी होगा और फिर महफिल होगी। रात को 1 बजे हमारे तस्बीह भी अदा की जाएगी और सेहरी भी की जाएगी। आप हज़रात उसमें शिरकत फरमाएं और इस रात को हमारे साथ जब शह बलायत में मिलकर मनाएं। अल्लाह तबारक व तआला हमें इसको मिलकर मनाने और हमें लैलतुल कद्र अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नसीब करना। सामिन मुहतरम, बैठ जाए, जरा बैठ जाए जी, अभी अभी वक्त रहता है, मेहरबानी बैठ जाए। तकरीर खत्म इसलिए मैंने जल्दी कर दी है, अभी हमारा जाने का टाइम नहीं हुआ, अभी रह गया उसमें टाइम थोड़ा। एक तो ये कि कुछ मसाइल है वो बता रहा मैं, एक तो ये मसला है कि सदका फितर इससे पहले पहले अदा कर, गंदम के लिहाज से 150 रुपया मैंने बताया था, और दूसरा खजूर के अतबार से 1,000 रुपया बनता है। आप बचत के लिए कर लेते सर, यह बताओ ये जो चंद मिनट है ये कुछ मसाइल के लिए है, आप उधर मस्जिद में खिदमत करते चले जाएं और ये मसाइल भी आप समाप्त कर पाए। सदका फितर जो है ये मस्जिद की जोड़ी है, इसमें आपने दिया डालना है, या हाफिज़ साहबान जो कुरान मजीद सुना रहे हैं कुरान मजीद उनकी खिदमत के वाले से आप इसमें डाल दें। फितराने की रकम या ज़कात की रकम इसमें ना डालें, कि ये मस्जिद और वाले ग्राम के लिए और ये जो प्रोग्राम है खत्म शरीफ का उस पर डाले जाएंगे। आप इसमें आज ज्यादा खिदमत करें जो मतलब विदार सदका फितर इससे पहले कदावरी के नवाफत सुन लेनी, सदका फितर बाद में बताते हैं। कदावरी के ये नवाफत है, हमारे बुजुर्गों ने हमें बताया जुमे के बाद असर से पहले पहले 2 नफल पढ़ ले, 4 पढ़ ले, 8 पढ़ ले या 12 पढ़ ले, ये ज्यादा से ज्यादा 12 नफल है, 2-2 करके पढ़ने हैं और नियत करनी है 2 रकात नमाज कजा उमरी, 2 रकात नमाज नफल कजा उमरी, का विश्व वक्त वैसे ही चाहिए है जुम्मे और असर के दरमियान इसका पता है। इसमें सुबहानअल्लाह, अलहमद शरीफ, आयतुल कुर्सी और चारों को सुबहानअल्लाह, अलहमद शरीफ, आयतुल कुर्सी और चार कुल, और जो कुरब अल्लाह वो हाथ है उसको 3 मरतबा पढ़ लेना। अगर किसी को चारों कुल नहीं आते तो कुरब अल्लाह वो हाथ 3 की बजाय 7 मरतबा पढ़ लेना। अगर किसी को चारों कुल नहीं आते तो कुरब अल्लाह वो हाथ 3 की बजाय 7 मरतबा पढ़ ले। हर रकात में ये 2-2 रकात पढ़ने हैं, 2 रकात भी पढ़ सकते हैं, 4 भी, 8 भी, ज्यादा से ज्यादा 12 रकात आप पढ़ सकते हैं। इससे जो हम नमाज़े कदा करके पढ़ते हैं जो सवाब में कमी रह जाती है सुस्ती की वजह से, अल्लाह तबारक व तआला इन नवाफल के सदके वो सवाब पूरा कर। ये कदा उम्री के नवाफल और फितराने के मुतालिक समाज माने कि ये 2.25 से गंदम या आटा या उसकी कीमत ये 150 रुपया बनता है, या 4.5 से खजूरे 1,000 रुपया तकरीबन कीमत बनती है, या 4.5 से किशमिश
2200 क्या कीमत बनती है। जो गरीब आदमी है वो 150 रुपए के हिसाब से पितराने की रकम निकाल देता है, अपना सब ये फितराने की रकम के लिए भी जरा जो फितराने और ज़कात की रकम है ये लेगा आप। कारी साहब आपके पास आते हैं 150 के हिसाब से, जो गरीब आदमी हो जो अमीर आदमी हो 1000 के हिसाब से निकाले, और जो साहब इस्तेमाल है बहुत अमीर है वो कहते हैं ना कपड़ा वो मैं पहनूंगा खाऊंगा, वो जो VIP हो तो फिर उसको भी पितराना भी तो VIP निकालना चाहिए। फिर 2250 रुपया किशमिश के हिसाब से बनता है, ये पितराने की रकम इधर 150 के हिसाब से अपनी तरफ से भी अपने घर वालों की तरफ से भी, और वो बच्चा जो उस रात को पैदा हो उस पर भी फितराना वाजिब है। आप ये तलबा के लिए फितराने की रकम या ज़कात की रकम इस सूरत नुमान में डाल सकते हैं। तो ये फितराने का मसला है जो मैंने आपके सामने रख दिया, तदाउमरी के मुताबिक भी आपने सुन लिए, फितराने की रकम का मसला भी आपने सुन लिया, और एक और मसला जो कि ईद की नमाज का मसला है, हाँ ईद का टाइम भी वो समाप्त फरमा ले इंशाल्लाह। ईद उल फितर ये जामे शाहिब लाइफ में 8:30 बजे रात हो जाएगी, 8:30 बजे नमाज ईद उल फितर जामे शाहिब लाइफ में अदा की जाएगी। आपने 8 से पहले यहाँ पर पहुंच जाना है, और कोशिश करें वजू कर सकते करके आए बल्कि गुसल करें, इस दिन को गुसल करना सुन्नत है, ईदों पर और जुम्मे पर गुसल करना सुन्नत है। गुसल जो है वो घर से करके आए, 8 से पहले जामे शाहिब लाइफ में पहुंच जाए, और अपने साथ कपड़े लेकर आए, क्योंकि ये हुकूमत की तरफ से हमें हदायत है कि दरियों से ज़्यादा कोशिश की जाए, परहेज की जाए। हमने दरिये वैसे तुलाई हुई है, इंशाल्लाह छत पर दरिये होगी, सबसे आखिरी मंजिल पर दरिये होगी, लेकिन नीचे जो है वो सेहन में और ऊपर की मुलादत पर ये दरिये नहीं होंगे आप, लेकिन ये अलहम्दुलिल्लाह से क्लोरीन से हम और तुलाबा इसको धोते हैं। आपको सेहन में या ऊपर की मुलादत बगैर दरियों की होगी, जो दरी पर बैठना चाहे कि तरीन उतर आ जाए, या छत पे दरिए होगी जो दुरी हुई होगी, अपने साथ कपड़ा लेकर आए ताकि ये हालात हैं कोरोने की, अल्लाह तबारक व तआला इससे हम सब को निजात अता फरमाए, तमाम इंसानियों को इस बीमारी से महफूज फरमाए, और जल्द अज जल्द इसको हम सब को इससे छुटकारा अता फरमाए। तो ये कपड़े भी आपके साथ लेकर आ रहे हैं, 8:30 बजे इंशाल्लाह जामे शाहिब लाइफ पे नमाज ईद उल फितर अदा की जाए, फितराना नमाज ईद उल फितर से पहले पहले अदा करें। आज नमाज़ क़ज़ा है, तदाउमरी के मुताबिक जुमे के बाद असर से पहले पहले कम से कम 2 तो पढ़ दे, और वैसे ही नफल पढ़ के जान माफी मांगते हैं अल्लाह से अगर मैं नहीं नमाज़ें पढ़ सका, लेकिन ये नमाज़ें इंसान के जिम्मे होती है, ये नहीं है कि तदाउमरी के मुताबिक पढ़ लीजिए तो पूरा साल नमाज ना पढ़े, काफी खैर है। एक मौलवी साहब थे बोल पाक, ये चैनल है वो ने दी से उनका तल्लक था, वो कहते हैं बंदा जब गुनाह कर लेता है माफी मांगता है ताइब मिन सब कम अल्लाह तफा लाहु, तो वो गुनाह से इस तरह हो जाता है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। इन्ना लब्द इदा तरफ सुबता व ताबता हो लाई, जब इंसान इतराफ करता है फिर तौबा करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तौबा को कबूल व मंजूर फरमाता है। तो लिहाजा जितनी नमाजें रह गई आप तौबा कर लें, उन नमाजों की जरूरत नहीं है। दूसरे मुफ्ती साहब थे मुफ्ती अनीब कुरैशी साहब, उन्होंने उसका जवाब दिया और बिल्कुल ठीक कर दिया कि इसका मतलब ये नहीं है इंसान तौबा करता है ना उसे अल्लाह तबारक व तआला बेशक उसको पार कर देता है, साफ सुथरा कर देता है, लेकिन अगर किसी का हक देना हो हुकुल्लाह हो या हुकुल इबाद अल्लाह ताला माफ कर सकता है, लेकिन जिम्मे उसके हैं। अगर किसी के उसने रकम देनी है तो कहता है मैं अल्लाह से माफी मांग लेता हूं, नहीं रकम देनी पड़ेगी।
इसी तरह जो हुकुमुल्लाह है उसके जिम्मे है, अल्लाह भी मर्दी है माफ कर दे, बंदा नहीं अपनी ना तो माफ कर देता, ये अल्लाह की मर्दी है माफ कर दे, लेकिन उसके जिम्मे कज़ा नमाज़े सारी जिंदगी रहती है, ये याद रखिए। कज़ाउल फ़र्ज़ के तो वापस का ये मतलब है कि आप नफल अदा करें कि उस बात में कमी रह गई वो अल्लाह तबारक व तआला दूर करवा दे। एक बंदा उम्रे पर गया, हज पर गया, मैंने देखा बड़ी नमाजें पढ़ता था बाद में छोड़ दी, तो यार तुझे नमाजें छोड़ दी है उम्रा करके हज करके आया, क्या हजरत साहब सुनिया जी और एक लख नमाज का सवाब तक है, एक नमाज पढ़ी है, मैं क्या इस तरह ही है, मैं क्या साहब कितने तो बुद्धियाँ बाकी है, अल्लाह तबारक व तआला से हिसाब नहीं करने चाहिए, ये तो उसकी गफूर रहीमी है, करम है और उसका फजल है, याद रखिए हजूर नबी करीम लोग रहीम अलैहि सलातो तस्लीम फरमाते हैं कि हम अपने अमल की वजह से नहीं बल्कि अल्लाह के फजल से बचे जाए, अदल करे ते हर तर कंबल उचिया शाना वाले, अदल करे ते हर तर कंबल उचिया शाना वाले, फजल करे ते बख्शे जामत मैं बदले भूखा में, उसके फजल की हम तलाशी है, अदल तो रहीम वो गफूर रहीम भी है, मेहरबान भी है और नहायत बंदों पर रहम करने वाला है, अदल करे ते हर तर कंबल उचिया शाना वाले, मदद करे ते बख्शे जावत मैं बरगे भूखा हूं, ये मैं देखा अपने अमला बंदे ते कुछ नहीं मेरे बल्ले, ये देखा तेरी रहमत बंदे ते बंदे बंदे, आखिरी अशरा है ये अदाब से नजात का अशरा है, पहला अशरा रहमत का, दूसरा मगफरत का, तीसरा अशरा अदाब से नजात का अशरा, इसी में लैलतुल कदर है, लूट लो ये लूट से लगी हुई है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, ये करम बार बार नहीं होते, हो सकता है अगले रमजान मुबारक को तुम्हें ये रमजान नसीब हो भी या ना, जिंदगी में ये रमजान मिले कि ना मिले, ये मिला हुआ है, अल्लाह तबारक व तआला इस रमजान को और इस रमजान में उतरने वाले कुरान को हमारे लिए निशाने बना, और अल्लाह तबारक व तआला हम सबको लैलतुल कदर नसीब फरमा दे। आखिरी दावा